भूतिया पायल की कहानी। किसी समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक पुरानी हवेली थी जिसका नाम था काली महल। इस हवेली के बारे में गांव में कई तरह की अफवाहें फैली हुई थी। लोग कहते थे कि रात के समय वहां अजीब सी आवाजें आती हैं और ये आवाजें किसी और से नहीं बल्कि एक भूतिया पायल की होती है जो हर रात सुनाई देती थी। कहानी कुछ इस प्रकार थी। पहले इस हवेली में एक राजकुमारी रहती थी जिसका नाम था राधिका। राधिका बहुत सुंदर थी और उसके पास हर तरह की सुख समृद्धि थी। उसकी पायल बहुत खास थी जो सोने और चांदी से बनी थी और जब भी वह चलती थी तो उसकी पायल की आवाज सुनाई देती थी। लोग कहते थे कि उसकी पायल की आवाज इतनी मधुर थी कि सुनते ही मन मोह लेती थी। लेकिन एक दिन रात्रि को किसी ने हवेली में घंटी की आवाज सुनी। लोग हैरान रह गए क्योंकि राधिका की रूह, वही भूतिया पायल पहने हुए, हवेली के आसपास भटक रही थी। ये रूह हर रात को अपनी पायल की आवाज करती और हवेली के आसपास घूमती रहती थी। एक रात एक युवक रवि, जो हवेली के पास ही रहता था, ने भी वह आवाज सुनी। उसने सोचा कि क्यों न इस आवाज का राज जानने की कोशिश की जाए। रवि हवेली के अंदर गया और पायल की आवाज के पीछे पीछे चलने लगा। जैसे जैसे वह आगे बढ़ा, पायल की आवाज तेज होती गई। रवि ने देखा कि एक रूह जो पायल पहने हुए थी एक कमरे की तरफ बढ़ रही थी। रवि ने साहस दिखाया और उस रूह का सामना किया। राधिका की रूह ने रवि से कहा, मुझे अपनी पायल की शांति चाहिए। मेरी पायल के साथ मेरी आत्मा बंधी हुई थी। यदि तुम मुझसे सच्चा प्यार करते हो तो इस पायल को मेरे शरीर से निकालो, तभी मुझे शांति मिल सकती है। रवि ने पूरी दिलचस्पी और साहस के साथ राधिका की मदद करने का निर्णय लिया। उसने पायल को सावधानी से निकाला और रात्रि की पुरानी कहानियों को समझने की कोशिश की। जैसे ही पायल रवि के हाथ में आई, राधिका की रूह धीरे धीरे गायब होने लगी। उसे शांति मिली और वह पुराने जन्म से मुक्त हो गई। उस रात के बाद से वह भूतिया पायल की आवाज कभी नहीं सुनाई दी। रवि ने उस पायल को गांव के मंदिर में रख दिया ताकि लोग उसे देख सके। लेकिन साथ ही एक कहानी भी जुड़ी थी, एक ऐसी कहानी जो हमें ये सिखाती है कि कभी भी किसी चीज को इस तरह से अपने जीवन में न जोड़े कि वह हमारी शांति को छीन ले। ये थी भूतिया पायल की कहानी। कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।